सेंट्रल आदरणीय पीजी श्रीनिवास जी, सचिव पूर्व सैनिक कल्याण विभाग आदरणीय डॉक्टर नितिन चंद्रा जी, डीजी बीएसएफ आदरणीय श्री नितिन अग्रवाल जी, सीपीए आदरणीय श्री एसएस दुबे जी, प्रिंसिपल डीजीपीआईजी आदरणीय श्री शिफाली बी शरण जी और संयुक्त सचिव पेंशन आदरणीय श्री ध्रुव ज्योति सेन गुप्ता जी। आदरणीय सचिव महोदय जी से आग्रह है, कृपया माननीय मंत्री महोदय जी का अभिनंदन करें। तीसरी बार महोदय आपके गौरवशाली नेतृत्व में कार्य करने का हमें स्वर्णिम अवसर प्राप्त हो रहा है। हम सभी बहुत गौरवान्वित हैं। मंजा सिंह सभी अतिथियों गणमान्य अतिथियों से अनुरोध है, कृपया माननीय मंत्री महोदय जी को अभिनंदन में सचिव महोदय जी का साथ दें। शिकायतों के गुणात्मक निवारण के लिए आयोजित इस विशेष अभियान के शुभारंभ कार्यक्रम में विभिन्न मंत्रालयों विभागों के पीजी नोडल अधिकारियों, बैंकों के वरिष्ठ अधिकारियों, पेंशन एसोसिएशन भारत समाज और इंडियन एक्सपर्ट ग्रुप के पदाधिकारियों तथा मीडिया, आप सभी गणमान्य अतिथियों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। माननीय राज्य मंत्री महोदय जी के दिशा निर्देश में विभाग की 100 दिवसीय कार्य योजना के अधीन कुटुंब पेंशन संबंधी शिकायतों के सामयिक और गुणात्मक निवारण के लिए एक माह के विशेष अभियान का आज शुभारंभ किया जा रहा है। इस अभियान का लक्ष्य न्यूनतम समय में अधिक से अधिक कुटुंब पेंशन संबंधी शिकायतों का गुणात्मक और निर्णायक निवारण सुनिश्चित करना है। इस विशेष अभियान की संपूर्ण रूपरेखा तथा स्वागत संबोधन प्रस्तुत करने के लिए हम अनुरोध करते हैं आदरणीय सचिव महोदय सिंधी श्रीनिवास जी आपसे। As part of the government's 100-day plan to welcome you for the first launch function, let me take this opportunity to congratulate you for a historic third term in government, sir, and we are deeply honored to serve under your leadership. We look forward to continued excellence in the coming days. Next slide, please. That this campaign is part of the department's efforts for ease of living of pensioners. A special 100-day campaign from July 1st to 31st. There's also the DLC campaign that will be held from November 1st to 30th. Next. The digital empowerment of pensioners with the integration of Bhavishya with EHRMS and CGHS is being taken up with amendment in rules. Next. The guidelines for the DLC campaign, the All India Pension Adalat, the pre-retirement counseling workshop at Jammu on 20th of July, the integration of Bhavishya with pension portals of Central Bank of India are part of the 100 days program. This campaign will deal with 1,891 family pension related grievances from July 1st to 31st that are available on the portal. Government has brought in a number of forward-looking legislation. The widow is entitled to family pension even after remarriage. The daughter, unmarried, widowed, divorced, unemployed are all entitled up to beyond the age of 25 years. The divorced daughters are eligible. As also, the family pensioners can file their nominations in case of marital discord in favor of children. Next. Even during the campaign, the pensioner can register grievances online on the portal or even through a toll-free number. And we are receiving about 20,000 grievances per annum as family pension grievances. Next. These stakeholders are all present here, sir. The applicants, the pension disbursing banks, the ministries and departments from 46 ministries and departments, pay and account officers, then the pensioner welfare associations are all here. And the action taken report after disposal of the case will be addressed in accordance with the existing guidelines. Next. There have been several success stories, sir. On 22nd of February, you had heard the case of Anita Kanikrani. Her case was settled for family pension and she received 18 lakh rupees
as a settlement. There were some issues with regard to the succession certificates that get presented. Next. The other success story also happened in your presence in the pension adalat on May 17, 2023, and Jashoda Ben Devi's case was settled after a prolonged period wherein which she received a pension benefit of 17.31 lakh cases. Sir, under your leadership, we look forward to ensuring that family pensioners get their pensions on time, they also get their right entitlements, and all the whole of government approach, all concerned agencies to come forward to work together to make this campaign successful. Thank you very much. This Sunday, the Abhiyan पर माननीय प्रधानमंत्री जी के सिटीजन सेंट्रिक गवर्नमेंट की संकल्पना को मूर्त रूप देगा। केंद्र सरकार के कर्मियों की पेंशन तथा कुटुंब पेंशन का समयबद्ध और सुचारू संवितरण सुनिश्चित करने की एक महत्वपूर्ण कड़ी है सीटीए कार्यालय। आदरणीय सीटीए श्री एस एस दुबे जी से अनुरोध है कृपया हमें संबोधित करें। Honorable Minister of State, Ministry of Personnel, PG and Pensions, Dr. Jitendra Singh Ji, Dr. Neo PW Girwas Ji, Dr. Jitin Chandra, Secretary DSW, Alias Singh Yes Nadayas, representative of ministries, departments, pensioners, and other invitees. Yes, indeed, my privilege and honor for being invited and to be associated with this commendable and thoughtful initiative of Department of Pension and Pension Welfare for conducting a special campaign for timely and qualitative redressal of family pension grievances. Mananiya Karmik Lok Shikayat aur Pension Rajya Mantri Dr. Jitendra Singh Ji ka prakhar karmat aur ujjawal netritva hamesha hum sabko ek prakash tarah ki tarah raah dikhata hai. Sir, jinhone itne saal rashtra ki seva mein arpit kiye hain aur jab woh sevanivrut ho jaye तो उनकी और उनके परिवार की सेवा करना हम सब का कर्तव्य और दायित्व है, और आप जिस तरह से इस पुण्य कार्य के लिए श्रद्धा से समर्पित हैं, तो हमारा ऑर्गेनाइजेशन और विभाग भी आपसे प्रेरणा लेकर पूरी निष्ठा से माननीय प्रधानमंत्री जी के विजन और आपके मिशन के लक्ष्य को पाने के लिए कृतसंकल्प है। सो आई लाइक टू ब्रीफली अप्राइज यू अबाउट द रोल परफॉर्म बाय आवर सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग ऑफिस विच वर्क्स अंडर ऑफिस ऑफ सीजीए। सो सीपीओ करेंटली हेडेड बाय Chief Controller of Pension of Pensions was established in the year 1990 to deal with the matters relating to payments, accounting, budgeting of the central civil pensioners. CPO administers the scheme of payment of pension to central government civil pensioners to 43 centralized pension processing centers and more than 90,000 branches of 18 authorized banks. CPO issues the special authorities and for authorizing payment of pensions. CPO therefore acts as a bridge between the Ministry of Department on the one side and the Pension Disbursing Authority on the other side. Sir, CPO is currently delivering and servicing the central civil pensions to about 12 lakh cases. CPO manages the pension grant of civil central civil pensioners, of which around 77,746 crores as per the interim budget for the financial year 24-25. So CPO also conducts an extensive internal audit of pension payments done by centralized pension processing centers of authorized banks. The pension-related grievances registered on CPIN grant are monitored meticulously at the highest level of CPO for timely resolution. In addition, sir, CPO also has its own grievance resolution mechanism called its web-responsive pensioner service portal, Pensioner Grievance Monitoring Information System. Sir, I would like to inform you that a pensioner facilitation cell has also been established in CPO in the year 2011, and their pensioner grievances are resolved by a dedicated team of officials. This cell has successfully resolved 25,122 grievances out of 25,832 grievances received in the last 1 year. Sir, because a majority, more than 25% of family pensioners pertain to the Central Armed Police Forces and the Ministry of Home Affairs, you will be happy to know, sir, that CPO has established a separate dedicated pensioners facilitation cell wholly dedicated to cater
to the queries and grievances of pensioners of all the Central Armed Police Forces, and this help has become operational with effect from October 2023. So we have also developed an escalation matrix which has significantly brought down the reduction in time taken for resolution of pension grievances. To conclude, the demise of government servants, especially if it is untimely, is a big blow to the family both emotionally and financially. CPO is committed to providing utmost priority to the family pension cases to ensure ease of living of family pensioners. So once again, I would like to assure and commit on behalf of my organization and CPO for rendering our full support to ensure timely resolution of the family pension grievances. Thank you so much. पेंशन एंड वितरण में सभी बैंकों की काफी भूमिका है, जिनमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अग्रणी है। बीएमपी एनसीओ एसबीआई श्री कवि राघवेश जी से अनुरोध है, कृपया मंच पर आएं और अपने विचार प्रकट करें। नमस्कार सर। नमस्कार। ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, श्री वी श्रीनिवास जी, डॉक्टर नितिन चंद्रा जी, श्री नितिन अग्रवाल जी, श्री एस एस दुबे जी एंड मैडम सफाली जी, नोडल पीजी ऑफिसर, पेंशनर्स रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम पेंशनर्स एसोसिएशन हू हैव गैदर्ड हियर ऑन द लॉन्च ऑफ द स्पेशल कैंपेन फॉर द रिड्रेसल ऑफ ग्रीवांसेस ऑफ फैमिली पेंशनर्स। एट द आउटसेट आई एम thankful to the Department of Pension and Pensioners Welfare, Government of India, for giving me this opportunity to share my thoughts on the occasion of launch of this campaign. Sir, State Bank of India is proud to be associated with 40 lakh plus pensioners, out of which 16 lakhs are family pensioners, and we have set up a specialized pension processing cells at 18 centers across the country which are administering their pension payments. I take this opportunity to share with you, sir, a few of the major initiatives taken by the bank for enhancing the convenience of pensioners community. Pensioners can now submit the life certificate through digital mode without visiting the branch via video call to SBI website or download Pension Seva app from Play Store. If opted for offline mode, the pensioners can go to any branch for the convenience to submit their life certificate. Our bank has also launched Pension Seva portal as well as mobile app which can be operated without visiting the branch. And this portal or app can be used by pensioners to view, download pension details, area-related calculations, Form 16, submission of video life certificate, as well as knowing the status of life certificate. And this has enhanced the experience of pensioners in completing their transactions with the bank. A dedicated helpline number 1800-8888 has also been launched recently for the benefit of pensioners, sir, and where the pensioners can contact these contact centers for getting their information. Family pensioners can lodge their request grievance to various other modes, and visiting the bank website by sending email at designated email address. We are also trying to work towards the resolution of all the pensions as early as possible, although the required prescribed timeline is 21 days, but we try to finish it as early as possible. We have also come across that what are the major grievances that we find, that the family pensioner is the delay in commencement of family pension, and the second is that the hold is put because of non-submission of life certificate. So we are trying to disseminate this information and communicate to various pensioners meet and the customer service committee meeting that is being held across all the branches of State Bank of India. We have also dedicated circle complaint resolution center at all 17 local head offices to address the issues of customers, including pensioners, sir. And also our board level oversight for the pension related grievances are put up to the customer service committee of the board quarterly, and the number is showing a decreasing trend. We at the State Bank of India give utmost importance to senior citizens, pensioners and family pensioners. During previous financial year 23-24, we received and resolved around 11,000 complaints of pensioners, out of which 5,923 complaints were received through CRM and 5,405 complaints through CP Grams. As we all know, CP Grams is a 24/7 online government portal which is used by pensioners to voice their grievances online and get it resolved within maximum time of 30 days.
Against this, the SBI average time is less than 16 days. So within 16 days, we are trying to resolve it. We at SBI are committed to ensure that the convenience of the pensioners, especially the family pensioners, is totally taken care of by providing the seamless banking experience to all channels. In case of any grievance, we ensure that quality resolution is provided well within time prescribed by the Government of India. To ensure the best standard of resolution, 24 Citigram complaints are being received by our managing director on a monthly basis, and similar exercise is being conducted at all the level of all circuits also. This is well in line with the spirit expressed by the Government of India. To conclude, sir, on behalf of SBI, I assure that this initiative will be taken forward in two steps in a mutual mode and during this campaign period for the benefit of pensioners and family pensioners. We will also endeavor to ensure that a deep-rooted and lasting culture of care for pensioners demand is inculcated at all levels of the bank. I wish this special campaign a grand success. Thank you. Jai. पेंशन विभाग का एक महत्वाकांक्षी अभियान जिसमें कुटुंब पेंशन संबंधी आधिकारिक शिकायतों का गुणात्मक और निर्णायक निवारण करने का प्रयास किया जाएगा। माननीय मंत्री महोदय जी, आपसे विनम्र अनुरोध है, कृपया अपने कर कमलों से इस विशेष अभियान का शुभारंभ करें। रिमोट का बटन दबाकर इस अभियान को सफलतापूर्वक संपन्न करने की आशा करते हैं। कुटुंब पेंशन भोगियों के सर्वांगीण कल्याण की ओर यह हम सबका सम्मिलित सशक्त और सुदृढ़ कदम होगा। यह हमारा परम सौभाग्य है कि लगातार तीसरी बार हमें माननीय मंत्री महोदय जी के गौरवशाली नेतृत्व में कार्य करने का स्वर्णिम अवसर प्राप्त हुआ है। माननीय आपके प्रेरक नेतृत्व में पूर्व कार्यकाल सेवा और सुशासन को पूर्णता समर्पित रहा, जिसके दौरान कई ऐतिहासिक अभिनव पहलों के साथ साथ आपकी दूरदर्शी सोच और प्रभावी मार्गदर्शन में पेंशन अदालतों में हमें आस्था है, बहुत आस्था है। इसी कार्यकाल के दौरान भी माननीय आपके वैभवशाली नेतृत्व में विभाग और अधिक सुविधापूर्ण जीवन सुनिश्चित करने की दिशा में नए कीर्ति स्तंभ स्थापित करेगा, जिसका प्रथम चरण ये अभियान है। हमारा आपसे विनम्र अनुरोध है, माननीय हमें दिशा निर्देश दें, हमें संबोधित कर हमारा मनोबल बढ़ाएं। सबसे पहले तो क्षमा प्रार्थना है क्या मंजू जी, आपको श्रीनिवास जी ने रोक दिया, शायद इन्हें लगा कि सब कुछ आप ही बोल गई तो मंत्री के बोल रहे हैं इस तरह का, तो लाइक ए गुड ब्यूरोक्रेट। पहले तो हमें ये समझना कि भाई वी आर वॉचिंग दिस कैंपेन, इसी बिकॉज इट इज नॉट दैट वी आर डूइंग एनी चैरिटी और बेनिफिट टू दिस सेक्शन ऑफ सोसाइटी विच बिलोंग्स टू पेंशन। वी हैव अ ह्यूज स्टेक इन दैट। आप ये ना सोचिएगा कतई भी कि कुछ आपके लिए सरकार कर रही है, ये सरकार इसलिए कर रही है कि ये राष्ट्र निर्माण में अब अनिवार्य हो गया, इसके प्रकार कोई विकल्प नहीं है। The number of pensioners today exceeds the number of working employees in government. It is quite unlike what it was about 3 decades back. अगर आपके 45-50 लाख working employees थे तो पेंशनर उससे कम हो। और एक बार गोवा की बैठक में बहुत लंबी जब चर्चा चली और सबको कोई ना कोई शिकायत थी, तो आखिरकार उन्होंने मुझे पूछा कि उसका समापन कैसे करना है। तो मैंने कहा सबसे पहले तो आप बधाई के पास रहे कि आपने इतनी ऊर्जा कि आपने इतनी सारी शिकायतें हमारे आगे रखी, क्योंकि देश ने वो भी जमाना देखा है कि बहुत सारे हमारे सज्जन बिना फेयरवेल पार्टी दिए हुए सेवानिवृत्त होने से पहले ही कठिन से छूट कर रहे हैं। लाइफ स्पैन एज इंक्रीज, सो ऑल दीज थिंग्स आर इंटरव्यू। At the time of independence, the lifespan of an average Indian was hardly 50-55 years.
Yes, retirement age of 65. Many of us did not live long enough even to get a favorite part. Now the lifespan in this field currently is not of 65 to 66. So we have a huge population of plus 60 who are officially retired, but otherwise neither tired nor retired. So when they superannuate formally from the government service, they are at the peak of their expertise, the peak of their experience. They are well versed with the sectors, the fields which they are working. और मेरा हमेशा ये आग्रह रहा है कि हमारा दायित्व है किस प्रकार से उनकी अनुभव को और उनके एक्सपर्टाइज को राष्ट्र निर्माण के कार्य में स्ट्रीमलाइन करके उपयोग बनाए, वरना क्या होगा कि ऊर्जा भी है, समझ भी है, काम कुछ नहीं है, तो कोई आरटीए एक्सपीरियंस बन जाएगा तो भी इसके लिए दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि विभाग के बारे में सब कुछ पता होता है. But that is on the lighter side. But on a serious note, we can certainly use this as a very important subject. And I have been always educating you to the other policies that you use them in your advisory, one from the other. Or aaj, basically this is not perceived as an issue related to pension. This has a huge socio-economic impact also. अब कहने को हिंदुस्तान के बारे में कहा जाता है कि दिस इज ए यंग कंट्री, यू आर 70% पॉपुलेशन बिलो द एज ऑफ 40. व्हाट आई वाज टेलिंग इवन द डॉक्टर्स दैट डे, आई सेड द ग्राफ इज बाई डेट 70% में भी बिलो 40, बट द ओल्डीज आर नॉट रेडी टू क्विट, सो वी आर स्टिल अराउंड प्लस 60. दैट मीन द एब्सोल्यूट नंबर हैज इंक्रीज, सो द एब्सोल्यूट नंबर ऑफ प्लस 60 वॉज वेरी मिनिस्क्यूल एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस. नाउ दैट इज ऑल्सो So it's a now the question in the future will be how to also sustain financially, because it's a huge exchequer on the state even to pay the pensions. कई कई महीने तक आपने देखा सैलरीज नहीं हो पा रही, फाइनेंशियल कल तो आपका फाइनेंशियल में भी आ जाए, एंड यू गॉड फॉरबिड दैट हैपन, बिकॉज दिस सेक्शन इज मोर नीडी कंपेयर टू द अदर्स, मेनी ऑफ अदर्स, सो इट बी अ वेरी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन. तो उसको इकोनॉमिकली वायबल बनाने के लिए भी हमें इस तरह के कुछ विकल्प सोचने होंगे कि हम सेल्फ सस्टेनेंस कर सकें, कीपिंग इन माइंड दैट दे आर नाउ इक्वल पार्टनर्स इन वॉट एवर टास्क यू अंडरटेक. सेकेंडली, सोशल इकोनॉमिक परिवेश बदलने के साथ साथ बहुत से और आयाम भी बदले. आई एम ग्लैड इन द लास्ट 10 ईयर्स बिकॉज वी हैड अ फुल सपोर्ट एंड लिबर्टी from Honorable Prime Minister to take decisions which were constructive, and we have gone ahead with that. Particularly, I am personally satisfied as far as some of the decisions regarding family pension in women is concerned. अब पहले क्या था कि divorced daughter को family pension नहीं मिलता था, और शर्त यह थी कि वो जाकर के अदालत से कचहरी से जजमेंट आए. आपने देखा कि कचहरी में 20-25 साल डिवोर्स की केस, बहुत बड़े बड़े वीआईपी भी अटके हुए हैं, लोगों की अपने आती आवाज में, तो भला एक आम नागरिक और आम एक बेटी होगी तो उसको कब मिलेगा जाए. तो हमने केवल ये शर्त रखी कि वो अपना कर रिट पिटीशन फाइल कर देती है, सो दैट बी टेकन एज एन एविडेंस, सो दैट नोबडी ऑल्सो हैज द अपॉर्चुनिटी टू मिस यूज दैट. इसी तरह से अगर कोई कर्मचारी लापता हो जाता है तो हमारे यहां शर्ती के फैमिली पेंशन उसकी धर्मपत्नी को, उसके नेक्स्ट ऑफ किसन जिनको तभी मिलेगी जब 7 वर्ष पूरा हो जाए, या फिर किसी कहीं से लाश मिल जाए. अब लाश लाना भी उसके बस में नहीं, और 7 वर्ष गुजरने के पर हमें यह लगा कि वही अंतराल है जब सबसे ज्यादा जरूरत रहती है परिवार को, तो हमने वो भी हटा दिया. तो फाइनेंस की ओर से यह सवाल आया कि काम को प्रकट हो गया तो क्या होगा, वो दोबारा उन्हें पेंशन दे दी जाएगी, तो हमने कहा कि उसके भी हम अकाउंट कर सकते हैं. इसी तरह से और खासतौर से जो वायलेंस स्ट्रक एरियाज है, या लेफ्ट वायलेंस हो रहा है छत्तीसगढ़, झारखंड, जम्मू कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट, वहां पर अब तो थोड़ी वारदात कम हो गई. पहले अक्सर आप अखबार में पढ़ते थे सप्ताह में एक आदमी कहीं कोई किडनैपिंग हो रही है, कुछ हो रहा है,
दूसरा इसी तरह से था कि अगर कोई मर जाए 7 साल से पहले 10 साल से पहले तो उसकी फैमिली को पेंशन नहीं मिलता था, वो भी हमें लगा कि न्यायपूर्वक नहीं है, क्योंकि उससे पूछा तो है नहीं मरने वाले से, या तो उसको चार्ज दे दिया जाए कि तू कब मरना, या उसको बता दिया जाए कि भैया उसको 7 साल 10 साल से पहले मरेगा तो तेरी फैमिली को पेंशन नहीं मिलेगी, तो अपना मरना मिलेगा। जब आपने उसको वो चॉइस नहीं दी तो आपको क्या अधिकार है कि आपकी फैमिली को डिप्रेशन, एंड पर्टिकुलरली व्हेन आई एम्प्लॉयड आई इवन बिफोर आई एम पुटिंग इन अ सर्विस ऑफ 5 or 10 years विच मीन्स ही मस्ट हैव बीन वेरी यंग, सो अ यंग विडो लेफ्ट बिहाइंड एंड अ यंग चाइल्ड और व्हाटएवर, तो ऑल द मोटिव तो हमने उसको भी खत्म किया। जो बदलता हुआ सोशल परस्पेक्टिव है उसमें फैमिली पेंशन टू चाइल्ड लेस विडो इज अनदर वेरी रेवोल्यूशनरी रन आउट ऑफ हाउस बिकॉज सडन थिंग वी हेजिटेटेड टॉकिंग व्हाट वी हैव गिवन अप दोस फैमिली। अगर किसी री मैरिज करती है कोई हमारी विडो और उसको भले ही दूसरा सोर्स ऑफ इनकम मिल भी जाए बट इफ इट इज लेसर देन फैमिली इनकम फैमिली कंसल्टेंसी स्टिल एनलाइट बिकॉज अदरवाइज वी वुड बी डिस्करेजिंग री मैरिज ऑफ अ विडो। तो इसमें काफी सारी सोच के साथ ये रिफॉर्म्स लाए गए, इसमें सोशल एस्पेक्ट भी है फाइनेंशियल भी है, डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जो इंट्रोड्यूस किया गया मुझे व्यक्तिगत लगता था कि बड़ा अमानवीय है, यू हैव टू प्रूव दैट यू आर अलाइव। अब डेथ सर्टिफिकेट तो आप देते हैं आपका लेकिन जिंदा होने का सर्टिफिकेट किसी से मांगना, और कई हमारे ऐसे बुजुर्ग थे कि दे फाउंड इट डिफिकल्ट इवन टू ट्रेवल टू डॉक्टर टू रीच अ डॉक्टर, तो हमने पहले उसको डिजिटलाइज किया। मैं तो समझता था कि उसको खत्म ही कर दिया जाए क्योंकि आवश्यकता नहीं है, लेकिन हमारे बैंक से ही हमारे साथी थे उन्होंने आके समझाया कि उनका आप कितना सादगी में ये निर्णय ना लीजिए, तो उन्होंने बताया कि हमारे यहां एक ऐसा केस हुआ कि कोई ऐसे सपुत्र थे जो 6-7 साल तक अपने स्वर्गवासी पिता के नाम पर पेंशन लेते थे, उन्होंने कहा था कि पिताजी रोज रोज आपको क्या तंग करना, तो चाहे वो बड़े एक ही बात साइन करवा दी, तो फिर उन्होंने मुझे समझाया, वो मेरे वैसे ही जानकार थे सरकार ने आने से पहले, तो कहा कि आप इस नियत के और सादगी से निर्णय ले रहे हैं तो संसार में तो हर पार्टी के लोग इस पर कुछ ना कुछ अंकुश रहना थी, तो फिर हमने इसको डिजिटल किया। जो आजकल डिजिटल की भी व्यवस्था है विकल्प है, और आगे चल करके जब ये लगा कि बायोमेट्रिक फर्क आया तो फेस है आप अपने मोबाइल से ही ऐप से ऐसे कैमरे में देखिए और एक मिनट के भीतर आपको बैंकिंग आपका सर्टिफिकेट पहुंच जाता है, और इसका लगभग 20 लाख हमारे ऐसे पेंशनर को इसका भी लाभ दे चुके हैं। और आज ये जो आप कंप्लेन्ट्स का सिलसिला हमारे पास सीपी ग्राम एक अलग से एक व्यवस्था थी सरकारी कर्मचारी उसका कार्यकाल भी श्रीमान श्रीनिवास जी ही देखते हैं, तो इनको उसका भी अनुभव था। उसी की तरफ पर सीपीएम ग्राम आ गया कि पेंशनर्स के लिए भी उसी तरह का एक पोर्टल बनाया गया है, उसमें सभी राज्य भी मिल जाए और उसकी टाइम लाइन फिक्स हो, जैसे सीपी ग्राम में भी लगभग 95-98% उसका निवारण प्रति सप्ताह रहता है, और उसके अनुभव से हमने और बहुत कुछ सीखा। उसमें अब हमने बनेंगे कुछ आदि एक दुम होता ऐसा था कि डिस्पोजल हो जाता था लेकिन व्यक्ति संतुष्ट नहीं था, अंग्रेजी में हर लफ्ज का अलग होता तो आप विभाग का तो ये काम था कि उसने पूछा कि साहब मेरी पेंशन कम हुई है या मेरी इनकम हो गई, तो विभाग ने अपना नियम बता दिया, उसकी जिम्मेवारी खत्म, और वहां जो बैठे हैं कर्मचारी उनकी भी अधिकारी उनकी भी जिम्मेवारी खत्म, लेकिन जिसने शिकायत डाली थी उसको लगता था कि शायद इसका निवारण हो, तो उसको देख करके एक ह्यूमन यानी टेक्नोलॉजी के अंदर ह्यूमन इंटरवेंशन उल्टा किया, जैसे आज तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हर जगह आई यहां पर ह्यूमन इंटेलिजेंस आई, तो हर निवारण के बाद एक हेल्प डेस्क से एक व्यक्ति बात करके उससे शिकायत करवा के करेगा, और हमने सीपी ग्राम में किया है इसमें भी हम उसी पर लाभ कर देंगे ताकि कुछ हमारे ऐसे सीनियर सिटीजन होते हैं जो उसके बाद भी चाहते हैं कि इसके आगे क्या विकल्प हो उसके लिए, और इसी को लेकर के ये जो कैंपेन है आज 1891 फैमिली पेंशन और 40 मंत्रालयों को लेकर के, और इसमें मैं आंकड़ों में तो नहीं जाऊंगा ये आपको बताएंगे, और एक इसके साथ साथ बहुत से इन्होंने जो और
नए कुछ एक इनिशिएटिव दिए हैं कुछ एक पिछले कुछ एक वर्षों में, उसमें एक भविष्य पोर्टल है कि आपको अपने सारी जानकारी भी रखी है। और ये जमाना था कि पीपीओ लेने के लिए भी आपको एक साल लग जाता था, और ये बड़ी पुरानी बात नहीं है, 10-12 साल पहले। और जो विभाग वाले भी बड़े डरवे थे, अगर पूछा था वो डेस्क में क्यों बैठा था, इस साल उसकी रिटायर हो रहा है, तो सारा साल बेचारा घूमता था कि कहीं उसने आज से 30 वर्ष पहले कानपुर में किसी लाइब्रेरी में काम किया था, वहां रेनोसी लेने जा रहा है उसको, कहीं और चला गया और वहां चला रहा है, तो एक साल उसमें गुजर जाता था। अब हमें लगा कि चूंकि ऑनलाइन का जमाना है तो आपका सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है, आप उसकी प्राप्त कर सकते हैं, आपका क्या स्टेटस है, और रिटायरमेंट के समय वो भी आपके साथ होगा, उसको डिजिटल ऑफिस भी रखा है। तो सिंगल अनुभव का एक प्रयोग रहा है कि जो सेवानिवृत्त होने वाले हैं अपने आखिरी 6 महीने के भीतर अपना अनुभव लिख करके वेबसाइट पर दे सके, उससे कुछ बहुत थोड़ी बहुत उनको भी संतुष्टि रहती है। लेकिन मैं समझता हूं कि हमारे लिए बड़ा रिसोर्स होती है जो हमारी सिस्टमिक कुछ त्रुटियां हैं उनकी जानकारी होती है, वो उनके अनुभव। जैसे जब हमने पहली बार शुरू किया था लगभग 8-10 साल पहले, तो इसका पुरस्कार भी रखा हुआ, जो पहला पुरस्कार मिला था एक हमारी महिला अधिकारी को, तो उन्होंने लिखा था कि मैं टूरिज्म में काम करती थी, बड़ा चाव था, बड़ा शौक था, बड़ा पैशन था, मैं चाहती थी कि मैं अपग्रेडेशन अपनी करूं, तो मुझे अवसर नहीं मिलता था। आखिरकार मुझे कोर्स करने के लिए विदेश भेजा गया, मैं 1.5 साल लगा करके आई, जब मैं वापिस पहुंची तो मुझे टूरिज्म बैंक से हटा कर कहीं और भेज दिया। अक्सर सरकार में ऐसा होता है, तो कहने के मुझे इतना जज्बा था कि मैं कोशिश करती रही कि वापिस वहां आऊं, क्योंकि मैं सीख करके आई थी, जब तक मैं आई तो मुझे रिटायर होने के बाद चाहिए हो गए। तो देखिए स्टेट एक्सचेंजर का भी नुकसान हुआ, ह्यूमन रिसोर्स का भी नुकसान हुआ, और एक ह्यूमन कमिटमेंट का भी नुकसान हुआ। इस तरह की हमें कुछ कुछ चीजें इससे और कोई पढ़े ना पढ़े, हम विभाग वाले उसको पढ़ के उसका महत्व बढ़ाते हैं, ये भी हमारे लिए रिसोर्स। और राज्य के पात्र जो ये बता रहे थे, विशोदा बहन देवी का इतिहास में चली गई, जिनको 36 साल के बाद फैमिली पेंशन का बकाया मिल रहा है, और अनीता कणिकरानी जो 20 साल के बाद, तो मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा एक मानवीय स्तर पर भी कार्य हुआ है। सो सिंस वी आर डीलिंग नॉट ओनली विद दोज हू हैव फिजिकली रिटायर्ड बट अ सेक्शन ऑफ सोसाइटी टू हू वी ओ एंड हू हैव स्टिल नॉट कॉन्ट्रीब्यूट, so we have to take them as equal partners in the task of nation building and be benefited by their experience and their legacy. Iske atirikt kuch introduction ka aap keh rahe the, to hamare sare seniors baithe hain, kuch aapka anubhav aur aapka sujhav sun kar kahi hum aage ye tay karenge kis prakar ki rooprekha rahegi. Aise to SCOVA ki hamari baithke hoti hai, lekin kyunki ye campaign launch ho raha hai to isliye SCOVA ji ka kehna tha ki yahan par bhi kuch ek hum आपसे नसीहत एडवाइस ले। पहले मैं इंडिया एक्स सर्विसेस लीग से आनंद चक्र दो शब्द कैंपेन के बारे में पेश करना चाहूंगा। आई एम लखनऊ कम रणवीर, रिटायर्ड फ्रॉम पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद से। आई एम लुकिंग आफ्टर इंडियन एक्स सर्विसेस लीग में पेंशन और ग्रीवेंसी मेडिकल, इसमें बेसिक इसमें कोई एज नहीं, हमारे ज्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है एनसीए की, बाकी इसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स भी हैं और फर्स के अंदर अमेंडमेंट सर एनसीए का फुल फॉर्म लाइफ टाइम है, लाइफ टाइम जो सेकंड में एनओके को ऐसा आगे डिपेंडेंट को मिलता है, इसमें काफी प्रॉब्लम्स आ रही है जिसमें बाकी और फर्स के अंदर अमेंडमेंट्स जो हो रही है, डेट ऑफ बर्थ की छोटी माइनर मिस्टेक्स हैं, वो इंडिविजुअल अभी अमेंड नहीं कर पा रहा, उनको अगर एक्सेस दिया जाए तो अमेंडमेंट अपनी करते हैं, इससे काफी रूमर्स फैल रहे काफी रूमर फैल रही है, ये काम नहीं कर रहा है, इसमें प्रॉपर वो नहीं है, इससे ज्यादा दिक्कत हो रही है। दो जो लोग पुराने हैं उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, नए वाले तो कर लेते हैं ऐसा वो उसको हम ऑनलाइन कर लें। और दिक्कत क्या है कि टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा आ गई है, बड़ी तेजी से आ गई है, लेकिन माइंड सेट पुराना है, जिसमें पूरा कर दिया फिर जवा रह दिया, तो अब क्या है कि वो बहुत सारे मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, तो वो क्या हुआ
पैसे खाते हैं रिलेटेड नाम बदलने के बाद ऐसी धारा चल जाती है, हालांकि उसकी कोई गुजारिश नहीं है, जब ऑनलाइन हो तो उसका होता ही, लेकिन हमारी माइंड कंडीशनिंग ऐसी है और मुझे बड़ा चंबा भी और थोड़ा सा दिल को भारी भी लगा। बीपीटी जब शुरू किया तो हमारा एक छोटा बेचारा कर्मी है, उसके जब पैसे आए सीधे बैंक में तो उसने वहां से निकाल के 200 रुपए जाके वीडियो साहब के टेबल पर रखा, तो मेरे मतलब नहीं क्योंकि ऐसा वो बच्चे से सीधे आ गए थे तो मैं तो इन्हें से लेता हूँ ऐसे रखा। तो अभी ये भी हम सबका काम है और ये जो हमारे सीनियर सिटीजन है इनका प्रभाव भी है, तो हमें ये भी बदलना है कि अब ये सारा व्यवस्थाएं बदल गई है, अब प्रेफरेंस की बड़ी कम गुजारिश है। अगर जैसे किसी का नाम नहीं आया है तो उसका कारण ये नहीं है कि कोई किसी का वेस्टेड इंटरेस्ट है, कोई कर ही नहीं सकता उसमें ऑनलाइन करके, तो ये भी धारणा है जैसे आप कह रहे हैं बार बार रिवर्स जो होती है, तो ये भी हम कह रहे हैं सर हमें इसको सुधार काफी उसमें हमको एफर्ट्स लगाने पड़ रहे हैं उनको समझाने के लिए, वो बता रहे हैं नमस्कार। पहले मैं एल पी के बारे में जानना चाहूंगा, फर्स्ट पोर्टल जब बना था तो एल पी मॉड्यूल में नहीं था, एल पी मॉड्यूल अब टेस्टिंग स्टेज में है और बहुत जल्दी वो अप्रूव हो जाएगा एंड आई थिंक एक महीना या 45 दिन के अंदर उसको टेस्टिंग एल पी में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। कर्नल साहब हमारे ऑफिस में ही बैठे थे, नहीं थे शहर में, तभी नहीं करेंगे डेढ़ साल से ज्यादा हो गए शहर को, दो साल होने वाले दो साल, तो उससे आज बस बहुत आगे लेकर गया है। उस बस में जो अमेंडमेंट करने का प्राइस है वो फाइनेंशियल एंड नॉन फाइनेंशियल सीरीज है, जो फाइनेंशियल सीरीज है जैसे डेट ऑफ बर्थ सर उसमें अपना इनिशिएट कर सकता है, डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना इनिशिएट कर देता है, वो उनके रिकॉर्ड ऑफिस के थ्रू हमारे पास आता है, ऑनलाइन ही रहता है सारा, तो ऐसा नहीं है कि वो कुछ भी नहीं कर सकता, इंडिविजुअल इनिशिएट कर सकता है, क्योंकि फाइनेंशियल क्रिएटर तो रिकॉर्ड ऑफिस को आगे भेजेगा हमारे पास, देन उसको हम अप्रूव कर देंगे, सब कुछ अवेलेबल रहता है। भारत पेंशन समाज की माननीय फैमिली पेंशनर्स पेंशनर का सबसे असहाय वर्ग है, उनकी शिकायत निवारण के लिए आपने आज जो कंपनी की शुरुआत की वो बहुत ही पुण्य का काम है और मैं तहे दिल से भारत पेंशन समाज की तरफ से आपका अभिवादन करता हूँ, आपका धन्यवाद करता हूँ और पूरा हम कोशिश करेंगे इस कंपनी को और आगे बढ़ाने के लिए और आपके मार्गदर्शन में यूनिवर्सिटी के मार्गदर्शन में हम ज्यादा से ज्यादा बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एक बहुत बड़ी संस्था है लगभग 10 लाख है और ये कोई पुण्य का कार्य नहीं है, बल्कि ये हम